शुभ दोपहर अध्यापिकाओं। आज मैं आपको हिंदी कविता के एक महान कवि श्री हरिवंश राय बच्चन जी की एक प्रसिद्ध कविता सुनाने जा रही हूँ। इस कविता का शीर्षक है कोशिश करने वालों की हार नहीं होती। लहरों से डरकर नौका पार नहीं होती। कोशिश करने वालों की हार नहीं होती। नन्ही चींटी जब दाना लेकर चढ़ती है दीवारों पर 100 बार फिसलती है। मन का विश्वास रगों में साहस भर देता है। चढ़कर गिरना गिरकर चढ़ना न अखरता है। आखिर उसकी मेहनत बेकार नहीं होती। कोशिश करने वालों की हार नहीं होती। जा जाकर लौट कर आता है खाली हाथ। मिलते नहीं सहजीन मोती गहरे पानी में। बढ़ता दुगना उत्साह इसी हैरानी में। मुट्ठी उसकी हर बार खाली नहीं होती। कोशिश करने वालों की हार नहीं होती। असफलता एक चुनौती है। स्वीकार करो क्या कमी रह गई, देखो और सुधार करो। जब तक सफल ना हो नींद चैन को त्यागो तुम। संघर्ष का मैदान छोड़ मत भागो तुम। यूं ही कुछ किए बिना ही जय जयकार नहीं होती। कोशिश करने वालों की कभी हार नहीं होती। धन्यवाद। सर्वप्रथम आप सभी को हिंदी दिवस की बहुत बहुत शुभकामनाएं। मेरी कविता का शीर्षक है चल मर्दाने। इस कविता के कवि हैं श्री हरिवंश राय बच्चन जी। चल मर्दाने सीना ताने, हाथ हिलाते पांव बढ़ाते, मन मुस्काते गाते गीत। चल मर्दाने सीना ताने। एक हमारा देश, हमारा वेश, हमारी कौम, हम किससे भयभीत। चल मर्दाने सीना ताने, चल मर्दाने सीना ताने, हाथ हिलाते पांव बढ़ाते, मन मुस्काते गाते गीत। चल मर्दाने सीना ताने। हम भारत की अमर जवानी, सागर की लहरें लासानी, गंगा जमुन का निर्मल पानी, हिमगिरी की ऊंची पेशानी, सबके प्रेरक रक्षक मीत। चल मर्दाने सीना ताने, चल मर्दाने सीना ताने, हाथ हिलाते पांव बढ़ाते, मन मुस्काते गाते गीत। चल मर्दाने सीना ताने। जग के पथ पर जो न रुकेगा, जो न झुकेगा, जो न मुड़ेगा, उसका जीवन उसकी जीत। चल मर्दाने सीना ताने, चल मर्दाने सीना ताने, हाथ हिलाते पांव बढ़ाते, मन मुस्काते गाते गीत। चल मर्दाने सीना ताने, चल मर्दाने सीना ताने। धन्यवाद। जब पंछी ने किया अपने पंखों पर विश्वास, दूर दूर तक हुआ उसका ही आकाश। मैं आज आपको एक बहुत ही प्रेरणादायक कविता तू खुद की खोज में निकल सुनाने जा रही हूँ। इसे लिखा है तनवीर राजी ने। ये हमें सिखाती है कि अगर हमें हमारे जीवन में सफल होना है तो पहले हमें खुद पर विश्वास रखना होगा। तू खुद की खोज में निकल, तू किस लिए हताश है, तू चल तेरे वजूद की समय को भी तलाश है, समय को भी तलाश है। जो तुझसे लिपटी बेड़ियां समझना इनको वस्त्र तू, जो तुझसे लिपटी बेड़ियां समझना इनको वस्त्र तू। ये बेड़ियां पिघाल के बना ले इनको शस्त्र तू, बना ले इनको शस्त्र तू। तू खुद की खोज में निकल, तू किस लिए हताश है, तू चल तेरे वजूद की समय को भी तलाश है, समय को भी तलाश है। चरित्र जब पवित्र है तो क्यों है ये दशा तेरी, चरित्र जब पवित्र है तो क्यों है ये दशा तेरी। ये पापियों को हक नहीं कि रे परीक्षा तेरी, कि रे परीक्षा तेरी। तू खुद की खोज में निकल, तू किस लिए हताश है, तू चल तेरे वजूद की समय को भी तलाश है। जला के भस्म कर उसे जो क्रूरता का जाल है, जला के भस्म कर उसे जो क्रूरता का जाल है। तू आरती की लौ नहीं, तू क्रोध की मशाल है, तू क्रोध की मशाल है। तू खुद की खोज में निकल, तू किस लिए हताश है, तू चल तेरे वजूद की
समय को भी तलाश है, समय को भी तलाश है। चुनर उड़ा के ध्वज बना, गगन भी कपकपाएगा। चुनर उड़ा के ध्वज बना, गगन भी कपकपाएगा। अगर तेरी चुनर गिरी तो एक भूकंप आएगा, तो एक भूकंप आएगा। तू खुद की खोज में निकल, तू किस लिए हताश है? तू चल तेरे वजूद की, समय को भी तलाश है, समय को भी तलाश है। धन्यवाद। नमस्ते। सर्वप्रथम आप सबको हिंदी दिवस की बहुत बहुत शुभकामनाएं। मेरी कविता का शीर्षक है नहीं मानता। यह कविता कवि गुरु रविंद्रनाथ टैगोर की है। नहीं मानता प्रभु विपत्ति से, मुझे बचाओ त्राण करो। विपदा में निर्भीक रहूं मैं, इतना ही भगवान करो। नहीं मांगता दुख हटाओ, बहती हृदय का ताप मिटाओ। दुखों को मैं आप जीत लूं, ऐसी शक्ति प्रदान करो। विपदा में निर्भीक रहूं मैं, इतना ही भगवान करो। कोई जब न मदद को आए, मेरी हिम्मत टूट न जाए। जब जब धोखे पर धोखा दे और चोट पर चोट लगाए, अपने मन में हार न मानूं, ऐसा नाश विधान करो। विपदा में निर्भीक रहूं मैं, इतना ही भगवान करो। नहीं मानता प्रभु मेरी जीवन नैया पार करो। पार उतर जाऊं अपने बल, इतना ही करतार करो। नहीं मानता हाथ बटाओ, मेरे सिर का बोझ हटाओ। आप बोझ अपना संभाल लो, ऐसा बल संचार करो। विपदा में निर्भीक रहूं मैं, इतना ही भगवान करो। धन्यवाद। नमस्कार, मैं अनुष्का जैन राष्ट्र कवि रामधारी सहदिनकर द्वारा रचित कविता कलम और तलवार का वाचन करने जा रही हूँ। यह कवि ने कलम के महत्व और शक्ति का वर्णन किया है। दो में से क्या तुम्हें चाहिए, कलम या कि तलवार? मन में ऊंचे भाव की तन में शक्ति विजय अपार। अंध कक्ष में बैठ रचोगे ऊंचे मीठे गान, या तलवार पकड़ जीतोगे बाहर का मैदान। कलम देश की बड़ी शक्ति है, भाव जगाने वाली। दिल ही नहीं दिमागों में भी आग लगाने वाली। पैदा करती कलम विचारों के जलते अंगारे, और प्रज्वलित प्राण देश क्या कभी मरेगा मारे। एक भेद है और वहाँ निर्भय होते नर नारी। कलम उगलती आग जहाँ अक्षर बनते चिंगारी। जहाँ मनुष्यों के भीतर रंग जलते हैं शोले, बादल में बिजली होती होते दिमाग में गोले। जहाँ पालते लोग लहू में हालाहल की धार, क्या चिंता यदि वहाँ हाथ में नहीं हुई तलवार। क्या चिंता यदि वहाँ हाथ में नहीं हुई तलवार। क्या चिंता यदि वहाँ हाथ में नहीं हुई तलवार। धन्यवाद। है नमन उनको कि जो इस देह को अमरात्व देकर, है नमन उनको कि जो इस देह को अमरात्व देकर, इस जगत में शौर्य की जीवित कहानी हो गए हैं। है नमन उनको कि जिनके सामने बौना हिमालय, जो धरा पर गिर पड़े और आसमानी हो गए हैं। पिता जिसके रक्त ने उज्जवल किया कुल वंश माथा, माँ वही जो दूध से इस देश की रज तोल आई। बहन जिसने सावनों में भर लिया पतझड़ स्वयं ही, हाथ ना उलझे कलाई से वो राखी खोल लाई। बेटिया जो लोरियों में भी प्रभाती सुन रही थी, पिता तुम पर गर्व है चुपचाप जाकर बोल लाई। प्रिया जिसकी चूड़ियों से टूटते थे सितारे,
मांग का सिंदूर देके वो उजाले मोल लाई। है नमन उनको कि जो इस देह को अमरत्व देकर। सभी गुरुजनों को मेरा नमस्कार। मेरी कविता का शीर्षक है लहरों से डरकर नौका पार नहीं होती, कोशिश करने वालों की हार नहीं होती। लहरों से डरकर नौका पार नहीं होती, कोशिश करने वालों की हार नहीं होती। नन्ही चींटी जब दाना लेकर चढ़ती है, चढ़ती दीवारों पर 100 बार फिसलती है। मन का विश्वास रगों में साहस पड़ता है, चढ़कर गिरना गिरकर चढ़ना न अखड़ता है। आखिर उसकी मेहनत बेकार नहीं होती, कोशिश करने वालों की हार नहीं होती। डुबकिया सिंधु में गोता खार लगाता है, डुबकिया सिंधु में गोता खार लगाता है, जा जाकर खाली हाथ लौट कर आता है। मिलते नहीं सहेज ही मोती गहरे पानी में, मिलते नहीं सहेज ही मोती गहरे पानी में। मुट्ठी उसकी खाली हर बार नहीं होती, कोशिश करने वालों की हार नहीं होती। और अंतिम पद है कि असफलता एक चुनौती है, इसे स्वीकार करो। सफलता एक चुनौती है, इसे स्वीकार करो। क्या कमी रह गई, देखो और सुधार करो। जब तक न सफल हो नींद चैन को त्यागो तुम, जब तक न सफल हो नींद चैन को त्यागो तुम। संघर्ष का मैदान छोड़ मत भागो तुम। कुछ किए बिना ही जय जयकार नहीं होती, कोशिश करने वालों की हार नहीं होती, कोशिश करने वालों की हार नहीं होती। धन्यवाद। तथा इसकी कवित्री है सुश्री सुभद्रा कुमारी चौहान। सिंहासन हिल उठे राजवंशों ने भ्रुकुटी तानी थी, बूढ़े भारत में भी आई फिर से नई जवानी थी। गुमी हुई आजादी की कीमत सबने पहचानी थी, दूर फिरंगी को करने की सबने मन में ठानी थी। चमक उठी सन 57 में वो तलवार पुरानी थी, खूब लड़ी मर्दानी वो तो झांसी वाली रानी थी, खूब लड़ी मर्दानी वो तो झांसी वाली रानी थी। कानपुर के नाना की मुंह बोली बहन छबीली थी, लक्ष्मीबाई नाम पिता की वह संतान अकेली थी। नाना के संग पढ़ती थी वह नाना के संग खेली थी, बरछी ढाल कृपान कटारी उसकी यही सहेली थी, बरछी ढाल कृपान कटारी उसकी यही सहेली थी। वीर शिवाजी की गाथाएं उसको याद ज़बानी थी, वीर शिवाजी की गाथाएं उसको याद ज़बानी थी। बुंदेले हर बोलो के मुंह हमने सुनी कहानी थी, बुंदेले हर बोलो के मुंह हमने सुनी कहानी थी। खूब लड़ी मर्दानी वो तो झांसी वाली रानी थी। सुप्रभात। आज मैं आपको हरिवंश राय बच्चन की कविता सुनाने वाली हूँ। रब ने नवाजा हमें जिंदगी देकर और हम शोहरत मांगते रह गए। जिंदगी गुजार दी शोहरत के पीछे, जीने की मोहलत मांगते रह गए। ये कफन, ये जनाजे, ये कब्र सिर्फ बात है मेरे दोस्त, वरना मर तो इंसान तभी जाते हैं जब याद करने वाला कोई ना हो। ये समंदर भी तेरे तरह खुदगर्ज निकला, जब जिंदा थे तैरने ना दिया, मर गए तब डूबने ना दिया। क्या बात करें इस दुनिया की, हर शख्स के अपने अफसाने हैं। जो सामने है उसे लोग बुरा कहते हैं, जिसको देखा नहीं उसे खुदा कहते हैं। थैंक यू। आज इस काव्यधारा के अवसर पर मैं आप सभी को हमारी देश की छायावादी युग की महान कवयित्री माननीय महादेवी वर्मा जी की एक बहुत ही प्यारी सी कविता की कुछ पंक्तियों को प्रस्तुत करना चाहती हूँ, जिसका शीर्षक है मधुर मधुर मेरे दीपक जल। इस कविता में महादेवी जी ने दीपक को ईश्वर के प्रति अपनी आस्था का प्रतीक माना है। तो चलिए शुरू करते हैं। मधुर मधुर मेरे दीपक जल, युग युग प्रतिदिन प्रतिक्षण प्रतिपल, प्रियतम का पथ आलोकित कर। मधुर मधुर मेरे दीपक जल, सौरभ फैला विपुल धूप बन, मृदुल मोम सा घुल रे मृदु तन। दे प्रकाश का सिंधु अपरिमित, तेरे जीवन का अणुकल गल। पुलक पुलक मेरे दीपक जल, सारे शीतल कोमल नूतन मांग रहे तुझसे ज्वाला कण। विश्व शलभ सिर धुन कहता मैं, हाय न चल पाए
सिहर सिहर मेरे दीपक जल, जलते नभ में देख असंख्य स्नेह नित कितने दीपक, जलमय सागर का उर्जलता विद्युत ले घिरता है बादल, विहंस विहंस मेरे दीपक जल। तू जल जल जितना होता क्षय, यह समीप आता छलनामय, मधुर मिलन में मिट जाना तू, उसकी उज्ज्वल स्मित में घुल मिल। मंदिर मंदिर मेरे दीपक जल, प्रियतम का पथ आलोकित कर, प्रियतम का पथ आलोकित कर। धन्यवाद, आपका दिन शुभ रहे। नमस्कार अध्यापिका जी, आज मैं आपके सामने प्रकृति के सुकुमार कवि सुमित्रा नंदन पंत की एक कविता प्रस्तुत करने जा रही हूँ, जिसका शीर्षक काले बादल है। सुनता आया हूँ है मैंने भी देखा, सुनता आया हूँ है मैंने भी देखा, काले बादल में है रहती चांदी की रेखा। काले बादल जाति द्वेष के, काले बादल विश्व क्लेश के, काले बादल उठते पथ पर न स्वतंत्रता के प्रवेश के। सुनता आया हूँ है मैंने भी देखा, सुनता आया हूँ है मैंने भी देखा, काले बादल में है हस्ती चांदी की रेखा। काले बादल मन भय से उठता चंचल, कौन हृदय में कहता पल पल, कौन हृदय में कहता पल पल, मृत्यु आ रही साजे दलबल। आग लग रही घाट चल रही, आग लग रही घाट चल रही, विधि का लेखा, विधि का लेखा। काले बादल में है छिपती चांदी की रेखा। मुझे मृत्यु से भीत नहीं है, पर अनीत से प्रीत नहीं है, पर अनीत से प्रीत नहीं है। यहाँ मनोजोचित रीत नहीं है, यहाँ मनोजोचित रीत नहीं है। जन्मे प्रीत प्रतीत नहीं है, जन्मे प्रीत प्रतीत नहीं है। काले बादल में है कल की सोने की रेखा। धन्यवाद। और आपको हिंदी दिवस की हार्दिक शुभकामनाएं। आज मैं आपके सामने एक कविता प्रस्तुत करने जा रही हूँ, जो रानी लक्ष्मीबाई के ऊपर निबंध है और उसे श्रीमती सुभद्रा कुमारी चौहान ने लिखा है। तो चलिए सुनते हैं। सिंहासन एल उठे राजवंशों ने भकूटी तानी थी, बूढ़े भारत में आई फिर से नई जवानी थी। गुमी हुई आज़ादी की कीमत सबने यहाँ पहचानी थी, दूर फिरंगी को करने की सबने मन में ठानी थी। चमक उठी 57 में वह तलवार पुरानी थी, बुंदेले हर बोलो के मुँह हमने सुनी कहानी थी। खूब लड़ी मर्दानी वह तो झांसी वाली रानी थी। कानपुर के नाना की वो मुँह बोली बहन छबीली थी, लक्ष्मीबाई नाम पिता की वो संतान अकेली थी। नाना के संग पढ़ती थी वह नाना के संग खेली थी। नाना बर्छी डाल कृपाण कटारी उसकी यही सहेली थी। वीर शिवाजी की गाथाएं उसको याद जबानी थी, बुंदेले हर बोलो के मुँह हमने सुनी कहानी थी। खूब लड़ी मर्दानी वह तो झांसी वाली रानी थी, झांसी वाली रानी थी। धन्यवाद। The next is Pinky Parvani. आइए शुरू करते हैं। सिंहासन ही लुटे राजवंशों ने दुखती तानी थी, पूरे भारत में भी आई फिर से नई जवानी थी। गुमी हुई आजादी की कीमत सबने पहचानी थी, दूर फिरंगी को करने की सबने मन में ठानी। चमक उठी 57 में यह तलवार पुरानी थी, बुंदेले हर बोलो के वो हमने सुनी कहानी थी। खूब लड़ी मर्दानी वह तो झांसी वाली रानी थी। कानपुर के नाना की मुँह बोली बहन छबीली थी, लक्ष्मीबाई नाम पिता की वह संतान अकेली थी। नाना के संग पढ़ती थी वह नाना के संग खेली थी, रक्षीदार पाल कटारी उसकी यही सहेली थी। वीर शिवाजी की गाथाएं उसको याद जबानी थी, बुंदेले हर बोलो के मुँह हमने सुनी कहानी थी। हुई वीरता की वैभव के साथ सगाई झांसी में, ब्याह हुआ बन आई रानी लक्ष्मीबाई झांसी में। राजमहल में बजी बधाई खुशियां छाई झांसी में, सुगत बुंदलों की
वृंदावनी सी वो आई झांसी में, चित्रा ने अर्जुन को पाया, शिव से मिली बधाई। भवानी थी बुंदेले हर बोलो के मुंह, हमने सुनी कहानी थी, खूब लड़ी मर्दानी तो झांसी वाली रानी थी। उदित हुआ सौभाग्य मुदित महलों में कुछ उजाली छाई, किंतु काली घटी चुपके चुपके काली घटा घेर लाई। तीर चलाने वाली कर में उसे चूड़ियां कब भाई, रानी विधवा हुई है दीदी को भी ना दया आई। निशांत मरे राजा जी सूख, रानी शोक समानी थी, बुंदेले हर बोलो के मुंह, हमने सुनी कहानी थी, खूब लड़ी मर्दानी पर तो झांसी वाली रानी थी। धन्यवाद।